नमस्कार, द फूड बाई चैनल पे आपका स्वागत है। आज हम जो बनाने जा रहे हैं वो होममेड खांसी के लिए दवा है। मेरी खांसी काफ़ी दिनों से ठीक नहीं हो रही थी, दूसरी दवा से भी। जे मैं घर पे दवा बनाई। इसके लिए हमें चाहिए 1/2 टीस्पून देसी घी और 1/2 टीस्पून हनी, एक पिंच हल्दी पाउडर, एक पिंच ब्लैक साल्ट। इसको गर्म करें और इससे खांसी बहुत जल्दी ठीक हो जाती है। मेरी 2 दिन में ही अच्छे से ठीक होगी। इसको लेने से पहले 10 मिनट पहले कुछ नहीं खाना पीना और लेने से आधा घंटा बाद तक गर्म पानी या कुछ नहीं पीना है। और रात को सोते टाइम भी ले सकते हैं। 2-3 दिन में खांसी पूरी तरह ठीक हो जाएगी। बहुत ही आसानी से बन सकती है। जो सामान हमारी किचन में मिल जाता है उससे ही बन जाती है। इतनी सी 1/2 टीस्पून ले ले एक आदमी के लिए। इससे खांसी पूरी तरह ठीक हो जाएगी, पर पानी नहीं पीना इसके बाद आधा घंटा। देखो कितनी जल्दी बन गई। अब इसको गर्म ही करना है। अब फ्लेम को ऑफ कर देते हैं। ये खांसी के लिए दवा तैयार है। हमारे घर वाले और बाहर वाले लोग भी सभी इस दवा को लेते हैं। इसका कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं है और ये शरीर को गर्मी भी नहीं करती और इससे बड़ी आसानी से आदमी की खांसी ठीक हो जाती है। 2 दिन में तो पूरी तरह खांसी खत्म हो जाती है।